आज क्या पहनूं? आशीन आने जा रही हूँ। ये अच्छा नहीं लग रहा। ये मस्त है, इतना भी अच्छा नहीं लग रहा। ये नहीं बहुत ज्यादा अनकंफर्टेबल है। ये ठीक है पर डेली के हिसाब से नहीं यार। ये अच्छा है। नहा लिया? नहा रही हूँ यार। हाँ ये बेस्ट है, पर इसमें तो गर्मी हो रही है यार, मेरे पास कपड़े ही नहीं है।